Namaste everyone, I'm Ritika Lohar. Welcome to my channel Sound Mind in a Sound Body. Today I'm sharing Kshetrapati Suktam. It is a farmer's prayer to God of fields, Kshetrapati, from Rigveda. The devotee prays for abundant harvest, increase in cattle and horses, good rains. He prays for everybody's welfare and prosperity. आज मैं क्षेत्रपति सूक्त साझा कर रही हूँ। यह ऋग्वेद से एक किसान की खेतों के भगवान क्षेत्रपति से प्रार्थना है। भक्त प्रचुर फसल, मवेशी और घोड़ों में वृद्धि, अच्छी बारिश के लिए प्रार्थना करता है। वह हर किसी के कल्याण और समृद्धि के लिए प्रार्थना करता है। आइए मंत्र के बारे में और जानें। Kshetrapati Suktam Japa is dedicated to the Lord of Kshetrapati, a name of a guardian divinity in the Rig Veda and Atharva Veda, who is the Lord of soil and fields. Chanting this Sukta, a well-said hymn or mantra, invokes the Lord of the Kshetra. By His grace, the agriculture will prosper and the yield will increase along with the cattle and horses. क्षेत्रपति सूक्तम जाप भगवान क्षेत्रपति को समर्पित है, जो ऋग्वेद और अथर्ववेद में एक संरक्षक देवता का नाम है, जो मिट्टी और खेतों के स्वामी है। इस सूक्त सुप्रसिद्ध भजन या मंत्र का जाप करते हुए क्षेत्र के स्वामी का आह्वान किया जाता है। उनकी कृपा से कृषि समृद्ध होगी और मवेशी और घोड़ों के साथ साथ पैदावार बढ़ेगी। आइए मंत्र सीखते हैं। क्षेत्रस्य पतिना वयं हितेने एव जयामसि गामश्वं पोषयेत् नवा सनो मृळाति दृशे क्षेत्रस्य पते मधुमन्तं ऊर्मिं धेनुरिव पयो अस्मासु धुक्ष्व मधुश्चितं घृतमिव सुपूतमृतस्य नः पतयो मृळयन्तु मधुमतीरोषधीध्याव आपो मधुमन्नो भवत्वन्तरिक्षम् क्षेत्रस्य पतेर्मधुमानो अस्त्वरिष्यन्तो अन्वेनं चरेम शनं वाहा शनं नरः शनं कृशतुराङ्गलम् शनं वरत्रा बध्यन्ताम् शनमष्ट्रामुदिङ्गय शिनासीरा विमां वाचं जुषेथा यद्दिविचक्रथुपयाः तेन मामुपसिञ्चतम् अर्वाची सुभगे भवसीते वन्दा महे त्वा यथा नः सुभगाससि यथा नः सुफलाससि इन्द्रः सीतां निगृह्णातु तां पूषानु यच्छतु सानः पयस्वती दुहमुत्तरामुत्तरां समाम शनं नः फाला विकृशन्तु भूमिं शनं किनाशा अभियन्तु वाहैः शनं पर्जन्यो मधुना पयोभि शना आसीरा शनमस्मासु धत्तम् क्षेत्रस्य पतिना वयं हितेने एव जयामसि गामश्वं पोषयेत् नवा सनो मृळाति दृशे वी इन्वोक द लॉर्ड ऑफ द क्षेत्र दैट इज लॉर्ड ऑफ द फील्ड बाय हिज ग्रेस इनडीड वी प्रॉस्पर मे ही थ्रू हिज ग्रेशियस लुक इंक्रीज आवर कैटल एंड हॉर्सेस हम क्षेत्र के स्वामी अर्थात खेत के अधिपति की आराधना करते हैं जिनकी कृपा से हम वास्तव में समृद्ध होते हैं। वे अपने अनुग्रह के माध्यम से हमारे मवेशियों और घोड़ों की वृद्धि करें। क्षेत्रस्य पते मधुमन्तं ऊर्मिं धेनुरिव पयो अस्मासु धुक्ष्व मधुश्चितं घृतमिव सुपूतमृतस्य नः पतयो मृळयन्तु
O Lord of the Kshetra field, with the sweet waves of Mother Nature's blessings, may you milk our fields like milk of a cow, that is, yield abundant harvest with the sweetness of Rita, Mother Nature's divine law, conferring bounty, which falls like clarified butter. May you shed your grace on us. हे क्षेत्र खेत के स्वामी, माँ प्रकृति के आशीर्वाद की मीठी लहरों के साथ आप हमारे खेतों को गाय के दूध की तरह दूहे, अर्थात प्रचुर मात्रा में फसल दे। रीता के मिठास के साथ माँ प्रकृति के दिव्य नियम से भरपूर जो स्पष्ट घी की तरह गिरता है, आप हम पर अपनी कृपा बरसाए। मधुमति रोषधि ध्याव आप मधुमन्नो भवत्वंतरिक्षम क्षेत्रस्य पतेन मधुमा आनो अस्त्वरिष्यन्तो अन्वे एनम चरेम। मे द प्लांट्स बी स्वीट दैट इज फिल्ड विद नेचर्स प्यूरिटी, मे द स्काई बी स्वीट दैट इज फिल्ड विद नेचर्स प्यूरिटी, मे द वाटर्स बी स्वीट दैट इज फिल्ड विद नेचर्स प्यूरिटी एंड मे द स्पेस बी स्वीट दैट इज फिल्ड विद नेचर्स प्यूरिटी टू अस। May the Lord of the Kshetra field be sweet to us and may we be devoted followers of him, that is, take records of nature's bounty and prosper. हमारे लिए पौधे मीठे हो सके, अर्थात प्रकृति की शुद्धता से भरे हुए, आकाश मीठा हो सके, अर्थात प्रकृति की शुद्धता से भरा, जल मीठा हो सके, अर्थात प्रकृति की शुद्धता से भरा हुआ, और स्थान मीठा हो सके, अर्थात प्रकृति की शुद्धता से भरपूर, और हमारे लिए क्षेत्र खेत के स्वामी मधुर बने और हम उनके प्रति समर्पित अनुयायी बने रहे, अर्थात प्रकृति के भरपूरता का संभोग कर समृद्ध बने। शुनम वाहा शुनन नरः शुनन कृशतुलांगलम शुनन वरत्रा बध्यन्ताम शुनमष्ट्रामुदिंगय। May the oxen drawing the plough bring welfare and prosperity to all. May the farmer driving the oxen bring welfare and prosperity to all. May the plough making furrows bring welfare and prosperity to all. May the strap binding the plough bring welfare and prosperity to all. And may the goad swinging towards the oxen bring welfare and prosperity to all. जो बैल हल खींचते हैं वे सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके, जो किसान बैलों को चलाता है वह सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके, जो हल रेखा हल जोतता है वह सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके, जो पट्टा हल के बंधा है वह सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके, जो बैलों को हाँकने की छड़ी है वह सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके। शुना आसीरा विमाम वाचम जुषेथा यद्दिव चक्रथुपया तेने मामुपसिंचतम। मे शुना एंड शीरा डीटीज ऑफ द फार्मर्स हु क्रिएटेड वाटर्स दैट इज क्लाउड्स इन द स्काई बी प्लीज विद देयर प्रेयर्स एंड बाय इट दैट इज बाय द क्लाउड्स मे दे स्प्रिंकल वाटर्स इन आवर फील्ड्स एज रेन्स। शिना और शीरा किसानों के देवता जिन्होंने आकाश में पानी यानी बादलों को बनाया, हमारी प्रार्थना से प्रसन्न हो सके और उसके द्वारा यानी बादलों द्वारा वे देवता हमारे खेतों में बारिश के रूप में पानी छिड़क सके। अर्वाची सुभगे भवसीते वंदा आ महेत्वा यथा आन सुभगा ससी यथा आन सुफला ससी। ओ देवी सीता टर्न टुवर्ड्स अस एंड बी ग्रेशियस, दिस इज सीता ऑफ ऋग्वेदा विच इज मच अर्लियर देन रामायण। वी एक्सटेल एंड वर्शिप यू सो दैट यू बिकम फेवरेबल टू अस बाय शावरिंग योर ब्लेसिंग्स सो दैट यू बिकम द सोर्स ऑफ अबंडेंट हार्वेस्ट। हे देवी सीता हमारी ओर मुड़े और कृपालु बने। यह ऋग्वेद की सीता है जो रामायण से बहुत पहले की है। हम आपकी पूजा करते हैं ताकि आप हमारे अनुकूल बन जाएं आपके आशीर्वाद से, ताकि आप भरपूर फसल के स्रोत बन जाएं। इंद्र सीता निगृह्णातु ताम पूषान यच्छतु सान पयस्वती दुहामुत्तरामुत्तराम समाम। मे इंद्रा टेक होल्ड ऑफ द फरोस व्हाइल वी प्लो एंड मे पूषण सस्टेन हर दैट इज सस्टेन द फरोस।
May she, that is Mother Earth, who is full of milk, yield us abundant crops year after year. इंद्र उन हल रेखाओं को थाम ले जब हम हल जोतते हैं और पूषा उन्हें कायम रखे यानी हल रेखा कायम रखे। धरती माता जो दूध से भरी है साल दर साल प्रचुर मात्रा में पैदावार दे। शुनम नफाल विकृषन्तु भूमिम् शुनम किनाशा अभिय अन्तु वाहैः शुनम पर्जन्यो मधुना पयो ओभि शुना आसीरा शुनम अस्मा सुधत्तम। May they plowshare making furrows on the earth bring welfare and prosperity to all. May the farmer driving the oxen bring welfare and prosperity to all. May Parajanya, the rain god, by giving sweet rains, that is pure rain waters, bring welfare and prosperity to all. And may Shuna and Chira bestow welfare and prosperity to all of us. हल जो धरती पर हल रेखा बनाने में सहायक है सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके। बैलों को चलाने वाला किसान कल्याण और समृद्धि ला सके। परजन्य वर्षा के देव मीठी बारिश यानी शुद्ध वर्षा जल देकर सभी के लिए कल्याण और समृद्धि ला सके। और शुना और शीरा हम सभी को कल्याण और समृद्धि प्रदान करें। आशा करती हूँ मेरा यह वीडियो ज्ञानदायक रहा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।